बारिश एनिमेशन कैसे बनाए, प्लस पर क्लिक करके रेक्टेंगल शेप ले लेना, फिर कलर एंड फिल पर आके ब्लैक कलर सिलेक्ट कर लेना, फिर बैक करके 3 डॉट्स पर टैप कर देना, फिर फिल कॉम्पोजिशन एरिया पर क्लिक करके इफेक्ट्स में आ जाना। अब ऐड इफेक्ट में आकर सर्च करना सिंपल स्टार फील्ड, फिर स्टैंडर्ड सेटिंग्स में ऐड करना, फिर बैक करके सर्च करना लिनियर स्ट्रीक्स। अब स्ट्रीक्स फोकसिंग पर क्लिक करना, फिर इसका स्ट्रेंथ 0.08 करके और एंगल को 120 कर लेना, फिर सेकंड की फ्रेम में आकर इसे भी 0.08 कर लेना, फिर सिंपल स्टार फील्ड में आकर इधर एक की फ्रेम ऐड करना, फिर इधर एक की फ्रेम ऐड करके वाई पोजीशन को 200 कर लेना। अब बारिश एनिमेशन रेडी है।